दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं नज़ला और जुकाम का घरेलू व रामबाण उपाय। तो आइए देखते हैं उपाय क्या है। 3 ग्राम मुलैठी लें, 1 ग्राम दालचीनी, 7 दाने छोटी इलायची के और 20 ग्राम मिश्री। बनाने की विधि: मिश्री को छोड़कर बाकी तीनों वस्तुएं कूट लें और 400 ग्राम पानी में डालकर उबालें। जब पानी आधा रह जाए तब उसे उतारकर छान लें और उसमें मिश्री मिलाकर रोगी को सुबह और शाम दोनों समय पिलाएं। 3 दिन के इस्तेमाल से नज़ला जुकाम जड़ से ख़त्म हो जाएगा। परहेज: गुड़, तेल, खटाई और लाल मिर्च का सेवन ना करें। हमारा यह प्रोग्राम यदि आपको अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि उन सबको भी इसका फ़ायदा मिल सके। उपाय हमारे और फ़ायदे आप सबके, इसी ख्याल के साथ आप दीजिए इजाज़त। जल्दी ही फिर हाजिर होंगे कुछ नए मर्ज और उनके उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।